friends. Today we are going to study about different types of DNA repair mechanism in detail. इससे पहले वाला वीडियो एक ओवरव्यू था डीएनए रिपेयर मैकेनिज्म पे, डिफरेंट टाइप का एक चार्ट बनाया हुआ था. तो आई होप आपने वो देखा होगा, एंड इफ़ यू हैव नॉट वॉच दैट वीडियो, गो टू माई प्ले लिस्ट एंड वॉच दैट. ओके. So all right, now come to the first repair mechanism, that is direct repair or damage reversal mechanism. So in this repair हम जो है डीएनए स्ट्रैंड पे जहाँ पे भी रिपेयर करवाना है, डायरेक्टली हम एंजाइम नहीं यूज़ करते हैं वहाँ पे. ठीक है, कोई भी एंजाइम नहीं यूज़ होता, बस डायरेक्टली एक रिवर्सिबल मैकेनिज्म से रिपेयर हो जाता है. तो एग्जाम्पल लेके स्टडी करते हैं. सबसे पहला जो प्रोकैरियोट में स्टडी किया गया है वो है फोटो रीएक्टिवेशन मैकेनिज्म. ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखो, ये एक डीएनए स्ट्रैंड है जहाँ पे दो थाइमिन जो है साइमल्टेनियसली प्रेजेंट है, एक के बाद एक. तो ये एडेनिन से पेयर कर रहे हैं, तो ये नॉर्मल डीएनए है. अब अगर इनमें यूवी रेज पड़ती है तो ये डाइमर बना लेते हैं. मतलब ये थाइमिन अब एडेनिन से पेयर करने की बजाय, मतलब अपने कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग करने की बजाय आपस में ही बॉन्ड बना लेंगे. ठीक है, पेयरिंग कर लेंगे, जिसको कि हम थाइमिन डाइमर कहते हैं. ठीक है, अब ये डाइमर जो होते हैं डीएनए के स्ट्रक्चर को डिस्टॉर्ट करते हैं. तो हमें जो है ये जो है डाइमर को ब्रेक करना है. कैसे करेंगे? इसको बॉन्ड को ब्रेक कर दें. अब बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो इस थाइमिन को इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा. बॉन्ड बनता ही इसीलिए है क्योंकि इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, डेफिशिएंसी होती है. तो आपको क्या करना है, इन थाइमिन को इलेक्ट्रॉन देना है. तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन डोनर का काम करेगा वो FADH या फोलेट होगा. तो मतलब एक तरह से यहाँ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन होगी. अब ये रिएक्शन कौन करवाएगा आपका? वो करवाएगा आपका एक एंजाइम फोटोलाइएजेस, जो कि नॉर्मली इनएक्टिव होता है. जब इस पे 300 to 500 वेवलेंथ की एक लाइट पड़ती है, जब इसको मिलती है, मोस्टली ब्लू रेंज में आता है ये. तो ये ब्लू लाइट जब पड़ती है तो ये फोटोलाइएजेस जो होते हैं एक्टिव हो जाते हैं. ठीक है, और फिर ये रेडॉक्स रिएक्शन करवाते हैं और फिर ये इलेक्ट्रॉन अपना दे देता है थाइमिन को, और थाइमिन जो होते हैं अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाएंगे. ठीक है, तो ये डायरेक्ट रिपेयर मैकेनिज्म है प्रोकैरियोट में. अब ये जो डीएनए फोटोलाइएजेस हैं आपके, ये आपको यूकैरियोट में नहीं मिलेंगे, और बहुत सारे प्रोकैरियोट में भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो रिपेयर मैकेनिज्म है फोटो रीएक्टिवेशन, ये वाइडली स्प्रेड है. मतलब प्रोकैरियोट में आपको मिलेगा, बट इट इज़ नॉट यूनिवर्सल मैकेनिज्म. आप ये नहीं कह सकते सब में मिलेगा. ठीक है, क्योंकि ये एंजाइम प्रेजेंट नहीं होता सब में, इस वजह से ये मैकेनिज्म नहीं चलेगा. डाइमर तो बनता है, यूकैरियोट में भी बनेगा, प्रोकैरियोट में भी बनेगा इस तरीके का, लेकिन ये डाइमर फिर किसी और तरीके से ट्रीट किया जाएगा. ठीक है, इस मैकेनिज्म से नहीं किया जाएगा, बिकॉज फोटोलाइएजेस आर एब्सेंट, इट इज़ नॉट प्रेजेंट इन ऑल दी ऑर्गेनिज्म. ठीक है, ये यूनिवर्सल एंजाइम नहीं है. फाइन, कमिंग टू द, अब इसी डायरेक्ट यही रिपेयर मैकेनिज्म हमें यूकैरियोट में हम स्टडी करेंगे तो डिफरेंट तरीके से स्टडी करेंगे वहाँ पे. तो यहाँ जो एग्जांपल लेंगे हम अल्काइल ट्रांसफरेज मैकेनिज्म वाला एग्जाम्पल लेके पढ़ेंगे. तो जैसे आपका यहाँ पे ग्वानिन है, तो नॉर्मली ये साइटोसिन के साथ पेयर कर रहा है, ये नॉर्मल आपकी बेस पेयरिंग है. अब कोई एक अल्काइलेटिंग एजेंट आया, वो क्या करेगा, अपना मिथाइल ग्रुप ट्रांसफ़र करवा देगा, मिथाइलेशन करवा देगा इस ग्वानिन का. तो ग्वानिन जो है प्यूरिन है, डबल रिंग स्ट्रक्चर होगा. तो यहाँ पे सपोज 6th पोजीशन पे ऑक्सीजन है. ठीक है, तो इस ऑक्सीजन पे जो होगा मिथाइल ग्रुप अटैच कर हो जाएगा. ठीक है, तो ये O6 मिथाइल ग्वानिन बन गया. ठीक है, तो अब ये क्या होगा, ये मिथाइलेटेड ग्वानिन जो होगा साइटोसिन से पेयर नहीं करेगा, बल्कि थाइमिन से करना शुरू कर देगा. तो जब ऐसी पेयरिंग हो जाएगी तो ये जो होंगे एक म्यूटाजेनिक लेशन बना देंगे. मतलब ये कैंसरस हो जाते हैं, कैंसर कॉजिंग एजेंट कह सकते हैं कि ये जो बेस है ना, कैंसर में मतलब कैंसरस हो जाएंगे, नॉट गोइंग सो मच. ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, सिंपल सा काम, यहाँ से मिथाइल हटा दो. ठीक है, तो ये अपना नॉर्मल पेयरिंग करेंगे. तो मिथाइल आप कैसे हटाएंगे कि यहाँ पे मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम लाएंगे आप. ठीक है, वो
ये जो मिथाइल ट्रांसफरेज एंजाइम है ये नॉर्मली एक्टिव था। जैसे ही ये मिथाइल ग्रुप लेगा इसका, ये खुद इनएक्टिव हो जाएगा, लेकिन ग्वानिन को एक्टिव कर देगा, ग्वानिन को अपने नॉर्मल पोजीशन में पहुंचा देगा। ठीक है, तो यहाँ भी हमने डायरेक्ट रिपेयर किया, कोई अलग से हमने एंजाइम नहीं यूज़ किए हैं। ठीक है, डायरेक्ट डीएनए पे। तो ये था पहला रिपेयर मैकेनिज्म जो कि था डायरेक्ट रिपेयर, बोथ इन प्रोकैरियोट एज वेल एज यूकैरियोट। अब हम पढ़ेंगे मिसमैच रिपेयर, जो कि हम पढ़ेंगे आपके प्रोकैरियोट में, क्योंकि इसी में वेल स्टडीड है, बाकी में यूकैरियोट में वेल स्टडीड नहीं है उतना। तो ये रिपेयर जो होता है, ये जो डैमेज होता है मोस्टली रेप्लिकेशन के टाइम पे होता है। जब भी रेप्लिकेट हो रही होती है डीएनए स्ट्रैंड, तो उस टाइम पे ये ऐसे एरर्स आते हैं, तो फिर वहाँ पे हम ये रिपेयर करवाते हैं। तो क्या होता है नॉर्मली, ये आपकी पेरेंटल स्ट्रैंड है ब्लू कलर वाली, एक्सक्यूज़ मी, इसका आपने रेप्लिकेशन करवाया। अब हमें पता है रेप्लिकेशन जो होता है सेमी कंजर्वेटिव मोड से होता है। ठीक है, मतलब इसमें क्या होता है, ये दोनों स्ट्रैंड सेपरेट होंगी। ठीक है, और जो नई स्ट्रैंड बनेगी वो इसको देख के बनाई जाएगी। तो इसमें क्या होता है कि पेरेंटल स्ट्रैंड आपकी कंजर्व होती है और एक नई स्ट्रैंड बनती है, इसीलिए हम सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन मोड कहते हैं। तो आप रेप्लिकेशन के टाइम आप देखिए, ये ब्लू कलर वाली पेरेंटल स्ट्रैंड है, जो रेड कलर वाली है आपकी वो डॉटर स्ट्रैंड है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखोगे जो ये 5' वाली पेरेंटल स्ट्रैंड थी, इस पे एडेनिन था, तो जो नई स्ट्रैंड बनेगी डॉटर स्ट्रैंड, उस पर थाइमिन होना चाहिए, तभी ये करेक्ट पेयरिंग है। ठीक है, ए के साथ टी आ गया, राइट, सही है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब दूसरी स्ट्रैंड पे आओ, जो कि 3' to 5' वाली पेरेंटल स्ट्रैंड थी, जिसपे थाइमिन था। अब थाइमिन की से जो नई स्ट्रैंड बनेगी, जो डॉटर स्ट्रैंड, तो वहाँ पे थाइमिन के साथ एडेनिन होना चाहिए। ठीक है, वो राइट पेयरिंग थी, बट यहाँ पे जो है साइटोसिन आ गया। ठीक है, तो ये एक मिसमैच हो गया, समझ आया। अब प्रॉब्लम क्या है कि मिसमैच रिपेयर एंजाइम इसको पहचानेंगे कैसे, राइट? क्यों प्रॉब्लम क्यों अराइज होगी यहाँ पे, क्योंकि सेल के लिए, ठीक है, सेल में थाइमिन भी राइट न्यूक्लियोटाइड है, मतलब ये कोई ऐसा कुछ नहीं है कि नॉर्मल बेस नहीं है, ये थाइमिन भी नॉर्मल बेस है, साइटोसिन भी नॉर्मल बेस है। तो कौन सा बेस मिस मैच हुआ है, ठीक है, ये भी तो हो सकता है मिस मैच, ये भी हो सकता है। तो रिपेयर एंजाइम पहचानेंगे कैसे कि कौन सा गलत ऐड हुआ है, तो गलत ऐड तो डॉटर स्ट्रैंड में ही हुआ होगा। ठीक है, क्योंकि वही नया बना रहा था, पेरेंटल तो ऑलरेडी प्रेजेंट था। तो यहाँ से तो हमें समझ आ जा रहा है ब्लू और रेड कलर से कि ये पेरेंटल है और ये डॉटर स्ट्रैंड है रेड वाली। लेकिन सेल में कैसे पहचानेंगे, सेल रिपेयर एंजाइम कैसे पहचानेंगे कि कौन सी डॉटर स्ट्रैंड है, कौन सी आपकी पेरेंटल स्ट्रैंड है। ठीक है, तो उसको पहचानने का तरीका ये होता है कि जो पेरेंटल स्ट्रैंड होती है ना, रेप्लिकेशन के जस्ट बाद क्या होता है कि उस स्ट्रैंड पे जो ओरिजिन के पास GATC सीक्वेंसेस होते हैं, उसके एडेनिन सीक्वेंस पे जो होता है आपके मिथाइल ग्रुप होते हैं, वहाँ पे मिथाइल ऐड करवा दिया जाता है। और ये मिथाइलेशन, माइंड यू, आपने पुराने जो रिपेयर मैकेनिज्म पढ़े होंगे ये वाले, ठीक है, अल्काइल ट्रांसफरेज, ये मिथाइलेशन जो होता है ना, ये जो है आपके सेल के लिए मतलब सही नहीं है, इट्स हार्मफुल फॉर द बेसिस, बट दिस मिथाइलेशन इज़ नॉट हार्मफुल। ठीक है, तो ये आप एक बात याद रखिएगा, इस GATC सीक्वेंस पे जो मिथाइलेशन होता है ये हार्मफुल नहीं होता, नॉर्मल होता है। ठीक है, तो क्या होता है रेप्लिकेशन के टाइम पे जो पेरेंटल स्ट्रैंड जो होती है वो दोनों मिथाइलेटेड होती है, मतलब ये फुल्ली मिथाइलेटेड स्ट्रैंड है। ठीक है, जब रेप्लिकेशन शुरू होता है ना, अब इस पेरेंटल स्ट्रैंड का रेप्लिकेशन होगा, तो जो पेरेंटल स्ट्रैंड होगी ना, जब ये सेपरेट होगी, तो जो पेरेंटल स्ट्रैंड है वो सिर्फ मिथाइलेटेड होगी, डॉटर स्ट्रैंड जो होगी वो मिथाइलेटेड नहीं होगी, वो अनमिथाइलेटेड होगी। मतलब इस कंडीशन में जब ये रेप्लिकेशन के टाइम पे ये जो DNA है ये हेमी मिथाइलेटेड होता है। ठीक है, पूरा मिथाइलेटेड नहीं होगा। तो जो रिपेयर एंजाइम है वो पहचानेंगे ऐसे कि जिस स्ट्रैंड पे मिथाइलेशन नहीं है वो डॉटर स्ट्रैंड है, मतलब डैमेज वहाँ पे आया हुआ है। ठीक है, और जिस स्ट्रैंड पे मिथाइलेशन है,
ठीक है, उसके GATC सीक्वेंसेस पे, मतलब वो पेरेंटल स्ट्रैंड है, उसमें कोई डैमेज नहीं है। ठीक है, तो इस मिसमैच रिपेयर में जो सबसे पहली स्टेप होती है कि हमें रिकॉग्नाइज करना होता है कि किस स्ट्रैंड पे जो है मिसमैच हुआ है, मतलब किस स्ट्रैंड पे गलत बेसिस ऐड हुए हैं। ठीक है, तो वो हम रिकॉग्नाइज करते हैं बेस्ड ऑन द मिथाइलेशन ऑफ द GATC सीक्वेंसेस। अब इस रिपेयर में 3 मेन एंजाइम होते हैं, 3 मिसमैच रिपेयर एंजाइम, जिसको कि हम म्यूट एंजाइम्स बोलते हैं, और ये सिंथेसाइज होते हैं म्यूट जीन से। तो इसमें जो होते हैं 3 होते हैं, म्यूट H, म्यूट S और म्यूट L भी होते हैं। ठीक है, जिसका फंक्शन बहुत वेल नोन स्टडीड नहीं है, पर हाँ देखा गया है इसका रोल। तो जो होते हैं ये तीनों जो है आपके जो भी मिसमैच बेसिस है ना, उसको रिकॉग्नाइज करेंगे। तो सबसे पहले म्यूट S और म्यूट L जो है, जो मिसमैच बेसिस है, वहाँ पे आके बाइंड करेंगे। उसके बाद एक लूप सा क्रिएट हो जाएगा DNA में। ठीक है, इस तरीके का लूप बन जाएगा जहाँ से भी डैमेज है। अब म्यूट H जो है ये एक एंडोन्यूक्लियस है। ठीक है, ये क्या करता है, जो भी अनमिथाइलेटेड स्ट्रैंड है, मतलब जो भी जहाँ पे डैमेज आया हुआ है, ठीक है, जिस स्ट्रैंड को रिपेयर करना है वहाँ से ये कट लगाएगा, एंडोन्यूक्लियस है। ठीक है, अब ये कट 2 तरीके से लगा सकता है। ठीक है, या तो ये 5 प्राइम से कट करेगा, या फिर ये 3 प्राइम से, किधर से भी कट कर सकता है। तो अगर ये 5 प्राइम से कट करता है तो फर्दर एक और एंजाइम आएगा, एक्सोन्यूक्लियस 7, जो कि आपका फिर और कट लगा के, एंड से कट लगा के, और उस बेस को रिमूव कर देगा। ठीक है, अगर आपका ये 3 प्राइम से कट लगता है तो फिर आएगा आपका एक्सोन्यूक्लियस फर्स्ट। ठीक है, जो कि अगेन वो रिमूव कर देगा। ठीक है, और फिर एक गैप जनरेट होगा आपका, और वो गैप जो है फिर DNA, क्योंकि हम ये प्रोकैरियोट पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो होगा DNA पॉलीमरेज 1 आएगा। ठीक, जो कि गैप को फिल करेगा, फिर लाइगेज आएगा, वो सील कर देगा, और ये आपकी रिपेयर्ड स्ट्रैंड मिल जाएगी। तो ये था आपका मिसमैच रिपेयर। तो आज इस वीडियो में हम 2 ही रिपेयर मैकेनिज्म पढ़ेंगे, बाकी रिपेयर मैकेनिज्म नेक्स्ट वीडियो में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा, और अब वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच।